आखिर ये जानवर हमें कितनी दूर से पहचान सकते हैं, चलो जानते हैं। नंबर 10 डॉग, कुत्ता आपको 30 मीटर दूर से पहचान सकता है। नंबर 9 कैट, बिल्ली आपको 60 मीटर दूर से पहचान सकती है। नंबर 8 एलिफेंट, हाथी आपको 100 मीटर दूर से पहचान सकती है। नंबर 7 डियर, हिरन आपको 200 मीटर दूर से पहचान सकता है। नंबर 6 हॉर्स, घोड़ा 400 मीटर दूर से पहचान सकता है। नंबर 5 ह्यूमन, इंसान आपको 200 मीटर दूर से आपका चेहरा पहचान सकता है। नंबर 4 जिराफ, जिराफ 1 किलोमीटर दूर से भी आपको पहचान सकता है। नंबर 3 उल्फ, भेड़िया 1 किलोमीटर दूर से आपको पहचान सकता है। नंबर 2 पेरेग्रीन फाल्कन, बाज 1 किलोमीटर दूर से पहचान सकता है। फाइनली नंबर 1 ईगल, चील 2 से 3 किलोमीटर दूर से एक इंसान को पहचान सकता है।